हेलो तारा जी, आप कहाँ पर हैं? आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए तारा जी। मिसेस तारा, प्लीज पिक अप द कॉल। आपको किसी ने राधे राधे कहना है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए तारा जी। प्लीज पिक अप द कॉल।